الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما الحمد لله ثم الحمد لله اللہ کا یہ کرم اور فضل ہے کہ جس ذات نے ہمیں تمام مخلوقات سے اعلیٰ مخلوق انسان میں پیدا کیا اللہ کا بڑا احسان ہے کہ جس نے ہمیں قرآن و سنت پہ عمل پیرا ہونے کی سعادت نصیب فرمائی اللہ کا بڑا کرم اور احسان ہے کہ اس وقت اس بہت بڑے دینی مرکز میں اللہ نے ہمیں صبح کی نماز ادا کرنے اور اپنا قرآن پاک حدیث مصطفیٰ سننے سنانے کی توفیق عطا فرمائی حضرات گرامی امیر محترم جناب حافظ عبدالباسط صاحب کی موجودگی اور جناب حافظ ثناء اللہ صاحب پرنسپل گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج کی موجودگی اور ناظم اعلیٰ مرکز جمعیت اہل حدیث تحصیل شیخ پورہ کے ماشاءاللہ ناظم جو اس مسجد کے بانی بھی ہیں منتظم بھی ہیں صدر بھی ہیں ان کی موجودگی ماشاءاللہ جن ساتھیوں نے ہمیں دعوت دی ہے آپ حضرات میں بھی حاضر ہوا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہماری تمام کی محنتوں کو قبول فرما حضرات گرامی قرآن پاک سب سے بہترین عظمت والی تمام کتابیں ہی اللہ کی بہترین ہیں لیکن سب سے عظمت اور شان والی کتاب کون سی ہے نام لے دیں ماشاءاللہ ایک دفعہ مجھے بڑی خوشی ہوئی میں نے تقریر بہرحال تو سنتے ہی رہتے ہیں آپ صرف تھوڑی سی ایک دو کلمات ہیں الحمدللہ 80 سن سے پہلے میں نے عبدالستار انجم صاحب کو ترجمہ پڑھانا شروع کیا گاؤں ہمارا ایک ہی ہے الحمدللہ یہ میرے شاگرد رشید ہیں اور مجھے میرے والد صاحب نے ترجمہ پڑھایا اور ان کو مولانا عبدالستار حقانی صاحب کے والد گرامی جو انڈیا سے آئے تھے انہوں نے ترجمہ پڑھایا اور الحمدللہ گاؤں میں خطیب جو پہلا تھا پرانا خطیب جو روٹیاں کٹھیاں کیا کرتا تھا اس کو ہٹایا میں سمجھتا ہوں کہ عبدالستار انجم صاحب اور زہیب تک مولانا امیر تک نصر اللہ ناصر تک شاکر صاحب جو بھی ماشاءاللہ دین کا کام کریں گے اللہ صرف ہمارے ہی نہیں بلکہ والد صاحب اور مولانا ابراہیم صاحب چاند والے اور ان کے بھی استاد پھر ان کے استاد پھر ان کے استاد یہ پتہ نہیں سلسلہ کہاں تک چلنا ہے ثواب انشاءاللہ ہمارے خاتے میں پڑھتے ہی رہنا ہے انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے تو حضرات گرامی پھر آگے انہوں نے ماشاءاللہ کمال یہ کیا کہ سرکاری خورد میں بڑا ترجمہ پڑھایا بڑے سال ترجمہ پڑھایا نعت اللہ نے ترجمہ پڑھایا ان کے بھائی نے
बेलौस और नौजवानों की ऐसी माशाल्लाह ज़ेहन साजी की कुरान और सुन्नत के मुताबिक कि जो ख़तीब भी बने और जो वो दाई इल्लल्लाह भी बने। हज़रात गिरामी, आज माशाल्लाह आपके सामने ये रंग बिखरा हुआ है। मैं तो यहाँ आना हकीकत सआदत समझता हूँ। छोटे भाई प्रोफेसर डॉक्टर अमानुल्लाह भट्टी वो लाहौर हैं, वो उन्होंने भी आना था। हर ऐसी मजलिस में जो कि कुरान और सुन्नत वाली है, हम बग़ैर ये इश्तिहारी तो माशाल्लाह ये है ना दोनों, लेकिन हम बग़ैर इश्तिहार के ही अल्हम्दुलिल्लाह, बग़ैर नाम के ही अल्हम्दुलिल्लाह आने को तैयार हैं उस मजलिस में, उस जगह पे जहाँ पे अल्लाह के रहमत के फरिश्ते उतरते हैं, उधर इंशाल्लाह हम भी हाज़िर हैं। तो हज़रात गिरामी, कुरान पाक की शान और इनका एक, मैं समझता हूँ, बहुत बड़ा कारनामा ये है कि नौजवान जो है ना, बच्चे, मैंने इनको पहले भी मुबारक दी थी कि जो बच्चे हैं ना, छोटे बच्चे जो 15 साल से 20 साल से 25 साल, उनको तर्जमा, जो कि हकीकत बात यह है कि जो उन्होंने पिक करना है ना, वो ज़ाहिर है थोड़ी सी बड़ी उम्र वाले तो उतना नहीं कर सकते। बहरहाल फ़ायदा तो फिर बहरहाल है, ज़रूर है, होना चाहिए। मैं कहता हूँ जो 80 साल वाला है वो भी तर्जमा, उसको भी पढ़ना चाहिए, लेकिन सबसे बेहतरीन जो फ़ायदा होता है वो उस नौजवान जो बच्चे होते हैं उनको असल में सही तरह फ़ायदा होता है। बहरहाल अल्लाह इनकी मेहनतों को, अल्लाह उलमा की मेहनतों को, अल्लाह आप तमाम की खिदमात को जो दीन के सिलसिले में आप करते हैं, अल्लाह कबूल व मंजूर फरमाए। हज़रात ग्रामी, दो तीन मिनट में बात को ख़त्म करता हूँ। हदीस मुस्लिम शरीफ की है, माशाल्लाह समीला साजिद साहब एक हमारे होनहार माशाल्लाह शगिर्द भी हैं, आप खतीब भी हैं, उभरते हुए खतीब हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और लोगों को कुरान और सुन्नत के नूर से मुनव्वर करते हैं कोशिश करके। हजरात गिरामी, कुरान पाक क्या है? अल्लाह की किताब है। पहली भी किताबें आईं, कुरान पाक भी आया, लेकिन सारी किताबों से अफजल किताब अल्लाह का कुरान है जो हमारे माशाल्लाह घरों में है, हमारे पास है, लेकिन सिर्फ घरों में रख छोड़ना, उसको पढ़ना ना, ये बात सही नहीं है। अल्लाह का कुरान, ये मजलसी माशाल्लाह आज इसी सिलसिले में मुनक़द की गई है कि बच्चों ने तर्जमा ख़त्म किया है, पढ़ा है। अल्लाह उन बच्चों के वालदैन को और बच्चों को, अल्लाह, हाँ जी माशाल्लाह बुज़ुर्ग भी हैं, अल्लाह उनकी दुनिया भी बेहतर फरमाए, अल्लाह उकबा भी बेहतर फरमा दो। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, प्यारे आका सर्वे कायनात फरमाते हैं कि अल्लाह अहकमुल हाकिमीन इस किताब के तहत, इस किताब के तहत अल्लाह कौमों को बुलंद कर देता है। यरफ़ाल्लाह बेहादल किताब अकवामन व याजाओ बही आखरीन, जो इस किताब को पकड़ते हैं और इस किताब पे अमल करते हैं, अल्लाह उस कौम को अरफा कर देते हैं, बुलंद कर देते हैं, और जो इस कुरान को छोड़ते हैं अल्लाह उनको तनजली का शिकार कर देते हैं। हजरात ग्रामी, आज देख लो मुसलमानों की हालत, हलक से ऊपर ऊपर है कुरान, हलक से ऊपर ऊपर। अगर इसको दिल में जगह दी जाए तो हकीकत है कौमों को अल्लाह सर बुलंद कर देता है। हजरात ग्रामी, अल्लाह अहकमुल हाकिमीन ने प्यारे नबी को तमाम नबियों से आला किया। मैं आयत जो पढ़ी थी शुरू से, क्यों बुलंद किया? अल्लामा देवानज़लल्लाहु अलैकल किताबा व अनज़लल्लाहु अलैकल किताबा वल हिकमा व अनज़लल्लाहु अलैकल किताबा वल हिकमा وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا اللہ کا ملاکمین فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے آخر زمان، یہ انداز ہے نا
وَأَنزَلَ اللَّهُ और प्यारे आका सर्वे कायनात ने भी जब नाम लिया ना एक दफ़ा कि मुझे किसी की परवाह नहीं है, मुझे सिर्फ अर्श वाले की परवाह है, तो वो कहा क्या उस वक़्त? प्यारे आका फरमाते हैं नज़ल किताब, अल्लाह का मुलाकिमीन फरमाते हैं कि मैं मुझे किसी की परवाह नहीं, इन्ना वली अल्लाह उल्लज़ी खाला का समावाद भी आ सकता था। प्यारे आका फरमाते हैं लोगों मुझे किसी की परवाह नहीं है, मैं कौन हूँ? मैं उस ज़ात का बंदा हूँ, पैगंबर हूँ कि जिस ज़ात ने कुरान पाक को उतारा है, जो कुरान का यानी जिसकी कलाम है कुरान पाक। प्यारे आका सर्वे का नाशबी अलमुद्दीन फरमाते हैं इन्ना वली अल्लाहुल्लज़ी नज़ल किताब वहुवा यतवल्लस्सालिहीन। अल्लाह का मुलाकिमीन के प्यारे पैगंबर फरमाते हैं कि मेरा कारसाज वो है, मेरी बिगड़ी बनाने वाला वो है, मेरा मुश्किल गुशा वो है। इन्ना वली नज़ल किताब वहुवा यतवल्लस्सालिहीन। मेरा वली वो है जिसने कुरान को उतारा और वही नेक लोगों का भी वारस है, वली है, नेक लोगों की भी मुश्किलात को हल करने वाला है। प्यारे आका सर्वे का नाशफील मुजबीन फरमाते हैं लोगों इस कुरान को था अल्लामा इकबाल ने कहा था इसी कुरान के बारे में कि कुरान पाक को जो खुद नहीं बदलते कुरान को बदल देते हैं, हुए किस कदर पासबान हरम बे तौफीक। कुरान के मुताबिक नहीं डलना बल्कि कुरान को अपने मुताबिक डालने की कोशिश करते हैं। हजरात ग्रामी हम कितने खुश नसीब हैं, हमारे हमें नबी भी वो अल्लाह ने मुयस्सर किया कि जो नबी तमाम नबियों से आला, और वो किताब अल्लाह ने हमें अता की जो किताबों में सबसे आला किताब है अल्लाह का कुरान। और एक शायर ने इस तरीके से लिखा आखिरी बात गुलशन रिसालत में, गुलशन रिसालत में फूल ऐसा आया है, अब्दुल्ला का बेटा है, आमिना का जाया है। हजरात ग्रामी हाफिज मोहम्मद अब्दुल्ला साहब शेखपुरी सब का रहमतुल्ला, उनके बेटों का नाम बताएं ज़रा। अब्दुल बासित साहब माशाल्लाह, अब्दुल बासित साहब और अब्दुल अब्दुल मां बस। और अल्लाह के बंदो अब्दुल कयूम वाला साहब वो इनके भाई हैं, बड़े भाई हैं। ये हामिलीन कुरान हैं, कुरान सीने में है, तकरीरें कर रहे हैं। आज आपको नाम याद है जो पढ़ा है उसका नहीं, मौलाना मोहम्मद हुसैन साहब शेखपुरी सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह। मेरे साथी उनके बड़े बेटे का क्या नाम है? कहते हैं अब्द अताउर रहमान जी नाम, वाकई ठीक है अताउर रहमान, लेकिन सबसे बड़े बेटे उनके जिंदा हैं जिनका नाम है फजलुर रहमान, वो अभी जिंदा हैं। मेरे साथियों थोड़ा सा बंदा कुरान से इधर होता है अल्लाह उसको स्लिप करता जाता है, ये याद रखना। मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह कि इस मस्जिद के बानी अपने बेटों को, खास करके मुझे तीन का तो ज़्यादा इल्म है कि अल्हम्दुलिल्लाह जुहैब तक सारे इस कुरान को यानी थामे हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, नमाजों और रोज़ों और ये मस्जिद की खिदमात में हर वक्त लगे हुए हैं। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमारी औलादों का भी कुरान का खादिम बना दे, अल्लाह हमारे सारी औलादों को अल्लाह कुरान पाक और आमना के लाल के फरामीन पे अमल करने की अल्लाह तौफीक अता फरमा। हजरात ग्रामी जो कुरान को उठाएगा अल्लाह उसको उठाएगा, जो कुरान को छोड़ेगा वो थोड़ा सा नीचे चला जाएगा। अल्लाह से दुआ करो, मैं तो ये दुआ करता हूँ एक
कि अल्लाह मुझे भी मेरे बच्चों को भी आगे उनके बच्चों को भी अल्लाह क़यामत तक ये हमारा सिलसिला जो नेकी वाला है अल्लाह वो जारी फरमा, सदका जारिया बना हमारे लिए। हज़रात ग्रामी, यही असल में दौलत है, यही सब कुछ है कि कुरान पाक को उठाना अल्लाह का। मैं तो कहता हूँ, एक दफ़ा कहा था मैंने कि ये हाफिज़ सनाउल्लाह साहब ये इदारा जो है पूरे शहर से उपरा बल्कि ज़िले से उपरा में सबसे बड़ा जो इदारा है वो गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज है और उसका प्रिंसिपल माशाल्लाह ये बैठे हुए अल्हम्दुलिल्लाह। ये कितनी बड़ी सआदत, क्यों मिली सआदत कि अभी प्रिंसिपल नहीं बने थे, हाफ़िज़े कुरान थे। ये कुरान को यरफ़ इल्ला हो, अल्लाह उठा देता है उसको, उस कौम को उठा देता है जो कौम कुरान की हामिल होती है, और जो कुरान को छोड़ती है अल्लाह उस कौम को छोड़ देता है। हज़रात ग्रामी, कुरान और प्यारे आका की अजमत, गुलशन रिसालत में फूल ऐसा आया है, अब्दुल्ला का बेटा है, आमिना का जाया है। गालियां दिन रात जिसने दी, गालियां दिन रात जिसने दी, गिला सुबह शाम किया, उसे भी मेरे आका ने सीने से लगाया है। अंबिया सब निराले, अंबिया सब निराले, बड़े नसीब वाले हैं। अंबिया सब निराले, बड़े नसीब वाले हैं। मक्की को मेरे अल्लाह ने, मक्की को मेरे अल्लाह ने फलकों पे बुलाया है। तौरात मिली मूसा को, इंजील मिली ईसा को, तौरात मिली मूसा को, इंजील मिली ईसा को, कुरान मेरे अल्लाह ने, कुरान मेरे अल्लाह ने मोहम्मद को अताया है। अल्लाह हमारी यहाँ पे हाज़री कबूल मंजूर फरमाए। हज़रात ग्रामी, जो मैंने कहा कि अल्लाह ने इनको उठाया, दूसरे भी माल चाल्ला अल्हम्दुलिल्लाह कुरान और सुन्नत पे अमल भरा है। ज़ाहिर है जो हमारी औलादें हैं, उलमा की औलादें जो हैं, वो बेशक स्टेज पे ना भी आएँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने उनको नमाज की तौफीक दी है, कुरान पढ़ने की तौफीक दी है, मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह, सारे खिदमात कर रहे हैं अपने अंदाज से। लेकिन मेरे साथियों, जिसको अल्लाह अपने नबी का मिंबर अता कर दे, जिसके हाथ में अल्लाह कुरान पकड़ा दे, वो सबसे अल्लाह है। अल्लाह हमको, अल्लाह हमारी औलादों को अल्लाह कुरान का हामिल बना दे। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह।